है बात सबके सबके स्वागत है जी की मेरा आपके खुद के चैनल पे। आज का इसमें प्यारा गेम मेरे साथ करने वाला द ओनली ओम चैलेंज एंड द नो टॉक चैलेंज। नो टॉक मतलब वैसे हम बात ही नहीं कर सकते, एक दूसरे को बता नहीं सकते कि बंदे कहाँ पे है। बस गलत सीन हो रहा है। यस, नो टॉक मतलब प्यार को पता भी होगा। यार वन टैप कर दिया मेरे को भाई, हद है यार, हद है ये। वन टैप मतलब चलो प्यारा को लाइक कर देते हैं हम, प्यारा खुश हो जाएंगे। ये क्या कर रहा है यार, टिप प्रो खेल रहा है यार ये। गेन 40 EP फॉर ईच किल अभी तो बेटे यार। शिट, प्यारा नॉक हो गया। कितना डैमेज दिया प्यारा ने? 266। ओ बॉय साहब, इसने बस प्यारा का किल सेव कर लिया, मतलब प्यारा ने डैमेज दिया था। ये रिवाइव देने क्यों नहीं जा रहा? एंड्रयू भाई रिवाइव देने जा। यस ओपी, ये जा रहा है ना भाई, रिवाइव देने चले जा, हम जीत जाएंगे। बस मरा ये, रिवाइव देने ही नहीं जा रहा था। मेरे पे इनफ पैसे है क्या ओम खरीदने के लिए? 200 नहीं है यार, नहीं है। दोनों ओम चैलेंज है प्यारा, ये समझ जा। फिर गाइस हम कंटिन्यू करते हैं। प्यारा को समझ आ गया कि ओम चैलेंज है। हम इससे बात नहीं कर पा रहे यार, कितना इरिटेटिंग है ये। ओ भाई ये क्या है, इसके ऊपर शील्ड आ गई। ये देखो ये देखो, इमोट करता हूँ मैं, डूम डूम डूम। बस प्यारा पे इमोट नहीं, क्योंकि प्यारा का अकाउंट अभी अभी बना है और लेवल 16 का भी हो चुका है। बस अगले टूर्नामेंट में गैस हम पार्ट लेंगे द 3 बॉट्स करके। भाई बंदे बंदे बंदे, इधर आ भाई, इधर आ, इधर आ प्यारा, इधर आ इधर आ इधर आ इधर आ। इसको गैस बुलाना पड़ रहा है ऐसे। गैस जे कोई बंदा थॉमसन लेके या फिर कुछ क्लोज गन लेके रश मार दिया ना गैस, हम मरेंगे, पक्का मरेंगे। मेरे को और कितने रुपए चाहिए थे? 700 रुपए यार। वो पीछे की तरफ में, इस पे भी ओम नहीं है। जी डीगल लेती ना गैस, यहाँ से मार देते जैसे एक मैच में मारे थे। वो यार अपने टीममेट ने एक को निपटा दिया, ये अच्छा है। बुया हो जाएगा यार हमारा, हम जीत सकते, हम जीत जाएंगे राउंड। बस मैं और प्यारा भी थोड़ा रश खेल सकते। प्यारा को डैमेज पड़ा है। मैं कहाँ है आखिरी बंदा? जे गाइस मैं मर भी गया ना आखिरी बंदे को ढूंढते हुए, तो भी कुछ नहीं होगा। विक्टरी भाई साहब, विक्टरी गाइस। टीम में चोपी है गाइस। आप सोच रहे हो कि मैं नवनीत के साथ क्यों नहीं खेल रहा, कुछ हुआ है? नहीं गाइस, नवनीत का गाइस अकाउंट नहीं खोल रहा है। नवनीत ने कुछ छेड़छाड़ कर दिया अपने अकाउंट के साथ। प्यारा ओम ले सकता है भाई, ओम ले सकता है ये, हाँ ले लिया। ओपी, फिर गाइस हमें ये जीतना ही होगा। नवनीत का इसने क्या लगा, नवनीत अपना अकाउंट खोलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन उनका अकाउंट नहीं खुल रहा है। बॉन्ड वाला गाइस जा चुका है, मतलब फ्री फायर ही नहीं खुल रही उनकी, उनके डिवाइस में। गाइस नवनीत को गाइस थोड़ा टाइम लगेगा ये सही करने में। आजा भाई प्यारा, जल्दी आ जल्दी आ जल्दी आ भाई, जल्दी आ जा। बॉट टिप पड़ी थी इसको बड़ी गंदे वाली। हील कर ले, हील कर ले। ऊपर बंदे हैं क्या? हेडशॉट एक गाइस मैंने भी नॉक कर दिया। वही क्राउचो प्यारा, क्राउचो। मेरे को गाइस बस दूर से 2 सर दिख रहे थे। हेडशॉट यार, नहीं यार प्यारा को क्या हुआ यार, प्यारा भी नॉक हो गया पागल। ये हील कर रहा था ना खड़े होके ओपन में, ये रश मार रहे। कम ऑन टीममेट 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 टीममेट, मारो मारो एमजी डार्लिंग टीममेट। यार ये फिनिश कर देगा मैं। इस पे कौन सी गन थी? M4A1, और ओम भी इसने चुरा ली हमारी। भाई प्यारा गेमिंग और मैं जा चुके यार। नहीं ये तो गलत। ओ नो वॉल लगा। ओपी भाई 2 क्यों लगाया? इसको डिसलाइक करने का ऑप्शन नहीं है, मरा। और लगा सेफ्टी अपनी। बेटे यार गाइस गलत हो रहा है, ये बहुत ज्यादा गलत हो रहा है। ओम मैं फिर से नहीं ले सकता यार, ओम इतनी मुश्किल क्यों है खरीदने के लिए? प्यारा ले सकते हैं ओम। अरे क्या कर रहा था यार तू नूबड़े, क्या कर रहा था?
आता नहीं है खेलना तेरे को? वहाँ तो जेंटलमैन वाले कपड़े पहने हैं एक्चुअली, मैंने अभी देखा है। बस जूते थोड़े स्पोर्ट्स वाले हैं मेरे। और प्यारा ने पता नहीं वो शर्ट पहनी है जो बाहर जाके खेलने जाते हैं ना बच्चे। ये स्पोर्ट्स वाली अजीब शर्ट है यार। गाइस मेरे पास एक आइडिया है। अच्छा जे मैं ये घर में रहूंगा। प्यारा गेमिंग का नंबर क्या? 4 नंबर। वो भाई अकेले इतनी दूर चले गया। फॉलो मी कहाँ है? फॉलो मी। हाँ प्यारा गेमिंग का समझ नहीं आएगा कि प्यारा गेमिंग को पता नहीं है मैं कौन हूँ वो कौन है। जब तक मैं नॉक नहीं हूँगा ना गाइस प्यारा को पता नहीं चलेगा। सो गाइस एक्चुअल में यार वीडियो 5 मिनट की बन गई। ओ भाई साहब प्यारा मैं नॉक हूँ, लेकिन गाइस हमने पैसे बचाए हैं, हम जीत सकते हैं अभी भी। फटाफट नीचे जाओ इससे पहले वो बंदा मेरे को फिनिश ही कर दे। यस मेरा टीममेट आ रहा है रिवाइव देने। मार दे, कम ऑन यार टीममेट। प्यारा को रिवाइव मिल चुका है। प्यारा यहाँ है, जल्दी आ प्यारा यार, आ जाना जल्दी यार ये तरफ। मेरी हेल्थ रिवाइव का बटन। भाई साहब ऐसा दोस्त यार सबको मिलना चाहिए। लोग कैसे यार, मेरे को तो लगा था मैं मर ही गया। ठीक है अब हमें चलना होगा 75 मेरी भाई अपना टीममेट नॉक है। इसको रिवाइव देने जाना पड़ेगा। ओ नो इसको कैसे देंगे हम रिवाइव? यार हम दोनों ही बचे, ये राउंड हम हार जाएंगे मेरे को लग रहा है। ओ नो यार एक बंदा है यहाँ पे गाइस एग्जैक्ट 2 बंदे हैं। प्यारा कहाँ पे? प्यारा रिवाइव देने जा रहा है उसको। हम कोशिश कर रहे हैं। बूम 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 बूम। इसको मैं जोन से मार दूंगा यार। नहीं इसकी हेल्थ कम होगी। कितनी थी यार उसकी हेल्थ? यार उसकी हेल्थ कुछ कम। ये कौन सी? ओ भाई इस पे हम बिल्कुल काम नहीं आने वाली। बस थोड़ी थॉमसन ले रहा हूँ मैं बस गाइस, क्योंकि गलत सीन हो रहा है। जी हम हार गए तो फिर वीडियो गाइस सही नहीं बनती। बुरा लगता है गाइस दिल से जब। प्यारा गेमिंग ने भी एक बैकअप गन ले लिया है बट नहीं इसने डबल ऑम लिए। भाई साहब इसको अभी तक समझ नहीं आया कि हम हार रहे। ये तरफ से गाइस जी हम जाएंगे ना हमें ऊंचाई मिलेगी, ऊंचाई से हम हेडशॉट मार सकते हैं। जैसे मैं थॉमसन गन गाइस बस एज अ डिफेंस रख रहा हूँ, क्योंकि जे कोई बंदा रश मार दिया तो फिर मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। एज अ डिफेंस गाइस ये गन रखना ज़रूरी है। तो पहले थॉमसन पकड़ते, जे कोई बंदा दिखा तो मैं उसको मार दूंगा। ओ एक बंदा, ये भाई इस पे। ओ भाई प्यारा ने मार दिया इसको। 150। ओ नो पड़ी, इसको पड़ी है। नॉक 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 गाइस, क्योंकि मैंने इस पे ऑम का शॉट भी खींचा था। बूम मैं ऑम से फिनिश करूंगा इसको। ठीक है अब बंदा ढूंढना है गाइस, वो हमारे पीछे से ना आ जाए। इसमें बस थोड़ी चीटिंग कर रहा होगा। ओ बेटे प्यारा ओपी, प्यारा इस ओपी यार, सल्यूट बॉयस। ठीक है अब गाइस मैं लेवल 3 की वेस्ट ले सकता हूँ। ओके ये पैसे बचा के रखने हैं। कैसे भाई जी हम हार गए तो इसलिए मेरे को पूरे ये डी गन नहीं यार, मैं कोई गन नहीं ले सकता इसमें भी, मैं कुछ नहीं ले सकता। ठीक है प्यारा ने MP5 खरीदी थी। ओके लेकिन प्यारा को चीटिंग नहीं, प्यारा ने चलो शॉटगन रखी है। ठीक है ये हम अलाउ कर सकते क्योंकि हमने थॉमसन से एक बंदे को मारा क्यों, और वो ज़रूरी भी था क्योंकि मेरा एक किल ही था बस। स्नाइपर टावर से हम स्नाइपिंग करेंगे अब। ओ नो यार अपनी टीममेट को पड़ी है डैमेज। यार कोई दिख रहा भी नहीं है यार मेरे को। मैं कहाँ पे हूँ यार, मैं कुछ कवर में नहीं था। गाइस मैं पूरा यार बर्ड वॉचिंग कर रहा हूँ। गाइस प्यारा एक्चुअल में सही खेल रहे है। इस पे भी डबल ऑम है यार, ये अभी ऑम चैलेंज कर रहा है क्या? वो दिखा बंदा मेरे को, बच गया यार, वो बच चुका है। ओ नो ओ भाई ये क्या हुआ अभी? मतलब मैंने एक बंदे को ऐसे ही मार दिया।
वो बेटे मैंने अभी एक बंदे रश करा था, मैंने उसको आर्म खींच दिया। मतलब यार कुछ भी, मतलब कुछ भी चल रही है दुनिया में। तुक्का लगा मेरे से यार। ओ नो, अपना टीममेट नॉक हो गया। अच्छा यही है वो। ओ नो यार, मेरे को हील करना पड़ेगा। नीचे आ जा यार। सॉरी यार, मैं इसको रिवाइव नहीं दे सकता हूँ गाइस। आई एम सो सॉरी ब्रो। भाई मैं सो सॉरी हूँ यार इसके लिए, क्योंकि गाइस मैं रिवाइव नहीं दे पाया यार इसको। दिल से बुरा भी लगता है मेरे को। ओम वर्सेस ओम चल रहा है अभी। बेटे मैंने वॉल वेस्ट कर दी अपनी, ठीक है। प्यारा ने ओम जड़ी उस पे। बेटे प्यारा ने अच्छा खेला एक्चुअली गाइस। मैंने ओम बस क्लोज रेंज की टाइम पे यूज़ करे, जब कोई रश करे मैंने जब भी ओम सही से यूज़ नहीं करी है, ठीक है। अब ओम पड़ी है यहाँ पे, भाई जिसको चाहिए ले लो, तुम फ्री हो लेने के लिए। ओम पड़ी है, ले लो ओम ले लो। यस, प्यारा ने तो अपनी दुकान खोल ली है पूरी मशरूम की, ठीक है। पहले अब ये 2 रिपेयर किट भी खरीद लेते हैं, क्योंकि क्या पता कब क्या काम आ जाए। हमें पूरी तैयारी से रहना पड़ेगा, क्योंकि ये आखिरी राउंड है। भाई बच गया ये बचा ये बालक यार, इसने मार दिया। वो बंदा उठा। मैं वो थोड़ा ओपन में आता हूँ ताकि फिर ये बाहर है। ओ पड़ी इसको 150। ये फिर से ना आ जाए। ओ पड़ी नॉक। बेटे यार ये ट्रिक काम आता। ओ नो भाई, मेरे पे रश कर दिया। बस प्यारा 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 क्या कर रहे, प्यारा क्या कर रहे है? प्यारा जोन से। ओ भाई कम ऑन, रिवाइव भाई, मेरे को रिवाइव दे दे यार फटाफट। मेरे को रिवाइव दे दे, कम ऑन। यस कम ऑन, यस यस यस, रिवाइव। यस, इतनी खुशी हो रही है मेरे को अब। प्यारा गेमिंग गलती से जोन से मर चुके हैं। जोन से मरे ना वो, पता नहीं क्या हुआ, ये मिसअंडरस्टैंडिंग, पता नहीं क्या हो गया। प्यारा गेमिंग गलती से जोन में चले गए। ओ यार, ये बंदा रश कर रहा है मेरे पे, ये बंदा रश कर रहा है यार। अब क्या करेगा? हाँ तू कुछ नहीं कर सकता, तू बालक है, तू कुछ नहीं कर सकता अभी। इसको तो यार मैं कूद के मारूंगा। बूया बूया गाइस, इसमें गाइस थोड़ी चीटिंग करनी पड़ी, क्योंकि नो टॉक चैलेंज था गाइस। प्लीज इसके लिए आप माफ कर सकते हो गाइस। आज की वीडियो कितने ऑडियो अच्छी लगी तो फटाफट लाइक कर दो गाइस। इस वीडियो में हम करते हैं गाइस हम कितने व्यूज के लिए गाइस, 20+ व्यूज के लिए। तो गाइस मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, गुड बाय।